ये देखिए दोस्तों, हमारे लड्डू भगवान जी का पलंग कस के कंप्लीट हो गया है। ये देखिए, अब इसमें मुझे गद्दा इसके नाप का बनाना है। पहले का जो गद्दा है वो इससे बड़ा है, काफ़ी बड़ा है, यहाँ तक आएगा, इतना बड़ा है। तो वो तो नहीं आ पाएगा, लेकिन दूसरा बनाना पड़ेगा थर्माकोल का। पहले का बेड मेरा थर्माकोल का रखा, मतलब बनाया था मैंने, तो वो ठीक नहीं था, इसलिए मैंने ये वाला मंगाया है। ये अच्छा है, लकड़ी का बहुत अच्छा है। ये देखो, तो पहले मैंने ये वाला बनाया था गद्दा ये, तो इसमें मैंने जी भर ली थी फॉर्म, ये वाली फॉर्म भर ली थी और ऊपर से कवर चढ़ा दिया था। तो अब इस वाले में जो बनेगा नहीं, और जो तकिया बनाए थे मैंने खुद हाथ से बनाए थे, दोनों के लिए दो फॉर्म की तकिया बनाए थे। और अब देखिए छोटे इसके नाप का करना पड़ेगा ये देखिए बहुत बड़ा है। ये देखिए दोस्तों, हमारा बिस्तर कान्हा जी का तैयार है फिलहाल के लिए। कल इसका ठीक से करेंगे। थर्माकोल है ना, तो इसी के नाप का ही काट दिया जाएगा। हाँ फॉर्म जी, तो इसी के नाप का काट दिया जाएगा और फिर इसको, इस कवर को इसी के नाप का काट देंगे और फिर रख देंगे। पहले का बेड जो था थर्माकोल का था, तो उस पर जी अच्छे से बन जाता था, फिटफाट का था, लेकिन इस वाले में नहीं बन रहा है। ये देखिए, मुझे तो बहुत अच्छा लगा बेड, आप लोग बताओ कैसा लगा। बहुत ज़्यादा बड़ी आई है दोस्तों, हमारे हाथ में नहीं बन रही है दोस्तों।